तो हमारे साथ देख रहे हो दो छोटे छोटे बच्चे प्यारे, देखो क्या कर रहे हैं। कहाँ से आ रहे हो अभी? पानी की टंकी के पास। तुम्हारा नाम क्या है दोस्त? आकाश। और इसका? नवीन। नवीन है हमारे साथ। नवीन क्या करते हो अभी? पढ़ाई कर रहे हो नवीन? हाँ करते। कौन से क्लास में नवीन? 7 में। नवीन 7 क्लास में। और हम लोग ट्रैकिंग से जस्ट अभी हम लोग एक जगह देख रहे हो बैठे हुए हैं, और इसके बाद हमारी जर्नी घर के लिए होगी। गाड़ी खड़ी है, गाड़ी में बैठेंगे। तो तुम क्या करते हो? मैं वो स्कूल क्लास में पढ़ता हूँ। दोनों साथ पढ़ते हो? कौन से क्लास में हो? स्कूल की क्लास में। तुम्हें क्या पसंद है? तुम्हारी हॉबी क्या है? तुम्हें क्या ड्रीम है लाइफ में? आगे क्या बनना है? क्या कुछ सोचा है कुछ लाइफ में? पुलिस बनने के लिए। पुलिस। तुम क्या बनोगे? फौजी। फौजी। भाई सही देख में लो। फौजी बनना है तुम्हें? तो भाई देखो इन लोगों का ड्रीम देखो। किसने बनेगा? गांव के तुम छोटे बनेगा बच्चे हैं, फौजी। ट्रैक के आ रहे हैं, ये भी बन देखो जाएगा फौजी, एक बस ड्रीम इतना बन मत- रहा है, एक पुलिस बन रहा है। क्योंकि तू इधर तो काफी जोड़ेगा अच्छा ना है। तो गाय इसके के लिए भी साथ, कुछ तैयारी वगैरह कर रहे हो? ये वो घर वैसे का बन सपोर्ट जाएगा। वगैरह कुछ है? है। चलो अपना दोस्त देख रहे हो। अब तुम लोग आके बोलते हो कि हमें मोटिवेशन की कमी है और हमें पैसे कमी है। बेचारे लोग, अभी तुम ये क्या निकले हो? गाय चराने निकले हैं, और ये बोल रहे हैं घर वाले सपोर्ट कर रहे हैं। तो समझो कितनी बड़ी मोटिवेशन चीज़ है। तुम घर पे बैठ के बोल रहे हो पैसा नहीं है, दिमाग काम नहीं कर रहा है, गर्लफ्रेंड ने मूड ख़राब कर दिया है, यहाँ है नहीं। और देखो बेचारे लोग सुबह अपना काम कर रहे हैं, दोपहर में पढ़ाई कर रहे हैं। मोटिवेशन, ये असली मोटिवेशन है। इसलिए बोलता हूँ ज़्यादा घूमो, ऐसे लोग से मिलो ताकि दिमाग खुले। दिमाग की बत्ती जो बंद है ना, दिमाग खुलेगा। तो चलो यार मिल